घर में अंडे खत्म थे और बच्चों ने फरमाइश कर दी केक की, तो चलिए बनाते हैं एगलेस केक और वो भी माइक्रोवेव ओवन में। तो जिस बर्तन में मैंने केक बनाना है उसमें मैं 1/4 कप नीम गर्म दूध लूँगी, 3 टेबलस्पून चीनी डाली है, 2 टेबलस्पून ऑयल डालें, कुछ ड्रॉप्स मैंने वनीला एसेंस के डालें। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दें तब तक जब तक शुगर डिज़ोल्व हो जाए। जब तक शुगर डिज़ोल्व होती है तो मेरे चैनल को साथ सब्सक्राइब कर दें। हाफ कप मैंने इसमें मैदा डाला है, मैदा मैंने छान लिया था। अब इस बैटर को भी मिक्स करना है कट एंड फोल्ड मेथड से। ये बड़ा स्मूथ सा बैटर रेडी हो जाएगा। फिर जब ये ऐसे स्मूथ हो जाएगा फिर हम इसमें हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा, हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे। फिर से इसको कट एंड फोल्ड मेथड से आराम से मिक्स करेंगे। जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो हम इसको माइक्रोवेव करेंगे 3 मिनट्स के लिए। 3 मिनट्स के बाद मैंने माइक्रोवेव से बाहर निकाला और इसको मैंने पोक करके नाइफ से देखा, नाइफ बिल्कुल क्लियर थी और इसको मैंने प्लेट में निकाल लिया था और केक बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और सॉफ्ट बना था और बहुत ज़्यादा डिलीशियस था। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।